ओ नो, हमें तो टॉय चाहिए, टॉय की दुकान नहीं है। ओ ये क्या, टॉय की दुकान, वाह, आप टॉय दुकान के मालिक हो क्या? एक टॉय कितने का देता हो? एक तो 20 रुपए का। 20 रुपए का देते हो, वाह, ये हमें जेसीबी चाहिए, मिनी जेसीबी, वाह वाह। क्या, कितने की है? ये 50 के है। 50 की है? ओ नो, आपने तो बोला 20 की है। ये महंगी महंगी चीजें। ये महंगी महंगी, ये कितने की है? ये तो 20 के है। ये 20 की है, हाँ। वाह वाह। ओ नो, ये टाटा ट्रक कितने का है? ये 50 का भी। ये 50 का है, चलो हमें ये दे दो। चलो ठीक है, लो हम ले ले। हाँ, ये वाह, ये ट्रैक्टर, वाह, जॉन डीरे ट्रैक्टर, वाह, इसके तो पीछे साउंड भी है, वाह वाह। चलो ठीक है, वाह। लाइक करो।